क्या होता अगर आपका पेनिस बचपन में ही डैमेज हो चुका होता और आपको एक लड़की की तरह रेस किया जाता, तो आप क्या होते? एक लड़का या फिर एक लड़की? ये सवाल सुनने में बहुत अजीब लगता है, लेकिन ये इंसिडेंट पहले हो चुका है। डेविड राइमर डेविड राइमर की स्टोरी एक ऐसी रियल लाइफ ट्रेजेडी है जो ह्यूमन आइडेंटिटी, साइंस और डिसीजन मेकिंग के बीच के कॉन्फ्लिक्ट को बहुत डीपली दिखाता है। 1965 कनाडा में पैदा हुआ डेविड राइमर एक बिल्कुल नॉर्मल लड़का था, लेकिन सिर्फ 7-8 महीने की एज में सर्कमसीजन के दौरान एक मेडिकल एक्सीडेंट हो गया जिसमें उसका पीनस कम्प्लीटली डैमेज हो गया। उसके पेरेंट्स शॉक में थे और समझ नहीं पा रहे थे कि अब उसका फ्यूचर का क्या होगा। इस टाइम पर उनकी मुलाकात हुई जॉन मनी से, जो उस वक्त जेंडर आइडेंटिटी के फील्ड में एक बड़ा नाम था, जिनका ये मानना था कि जेंडर बायोलॉजिकली नहीं बल्कि अपब्रिंगिंग से बनता है। उसने पेरेंट को कन्विंस किया अगर बच्चों को अर्ली एज से लड़की के रूप में रेज किया जाए तो वो अपनी आइडेंटिटी उसी हिसाब से डेवलप कर लेगा। डेस्परेट पेरेंट्स ने उसकी बात मान ली और डेविड के नाम बदलकर ब्रेंडा रख दिया। उसको लड़कियों के कपड़े पहनाए, उसकी अपब्रिंगिंग एक लड़की की तरह होने लगी। लेकिन यहीं से एक असली स्ट्रगल शुरू होती है। बाहर से दुनिया उसको लड़की की तरह ट्रीट कर रही थी, लेकिन अंदर से उसका बिहेवियर, इंस्टिंक्ट्स और कंफर्ट बिल्कुल लड़कों जैसा था। वो डॉल से नहीं खेलता था, रफ और अग्रेसिव प्ले में इंटरेस्ट लेता था और स्कूल में भी वो गर्ल्स के रूप में फिट नहीं हो पाता था। धीरे धीरे उसमें कन्फ्यूजन, फ्रस्ट्रेशन और इमोशनल डिस्ट्रेस बढ़ने लगा। उसके लिए सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ये था कि उसका इनर आइडेंटिटी और एक्सटर्नल दुनिया एक दूसरे से मैच ही नहीं कर रहे थे। इसके साथ ही उसको बुलिंग, आइसोलेशन और रिजेक्शन भी फेस करना पड़ा, जिसने उसकी मेंटल हेल्थ को और वीक कर दिया। इस केस का सबसे डिस्टर्बिंग पार्ट ये था कि जॉन मनी ने इस सिचुएशन को अपनी थ्योरी को प्रूव करने के लिए एक सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट के रूप में प्रेजेंट किया। रिपोर्ट्स और पब्लिकेशन में उसने ये दिखाया कि ब्रेंडा एक नॉर्मल लड़की की तरफ बड़ी हो रही है, जबकि रियलिटी में डेविड और उसका ट्विन ब्रदर ब्रायन दोनों इंटेंस साइकोलॉजिकल स्ट्रेस से गुजर रहे थे। थेरेपी के नाम पर उन दोनों का अनकंफर्टेबल और इनअप्रोप्रिएट सिचुएशन में डाला गया, जिससे उनकी मेंटल स्टेट और बिगड़ने लगी। टाइम के साथ डेविड बड़ा होने लगा, 14 साल का हुआ और उसके पेरेंट्स ने उसे सच बताया कि वो असल में एक लड़का है। ये मूवमेंट उसकी लाइफ का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था। शॉक, कन्फ्यूजन और एंगर के बाद उसने अपनी ओरिजिनल मेल आइडेंटिटी को वापस लेने का डिसीजन लिया। उसने टेस्टोस्टेरोन की थेरेपी ली, सर्जरीज करवाई और अपनी लाइफ को दोबारा रिबिल्ड करने की कोशिश की। उसने शादी भी की और एक नॉर्मल लाइफ जीने की कोशिश की, लेकिन बचपन का ट्रॉमा, आइडेंटिटी क्राइसिस और साइकोलॉजिकल डैमेज इतना गहरा था कि वो कभी पूरी तरह रिकवर ही नहीं कर पाया। साथ ही साथ डेविड का ट्विन ब्रदर ब्रायन भी मेंटल हेल्थ इशू से जूझता रहा और उसकी डेथ हो गई। आखिरकार 2014 में डेविड ने भी सुसाइड कर लिया। ये पॉइंट इस केस को सिर्फ साइंटिफिक नहीं बल्कि एक मेजर एथिकल फेलियर बना देता है, जहाँ एक रिसर्चर ने अपनी थ्योरी को प्रूव करने के लिए ग्राउंड रियलिटी को इग्नोर कर दिया। अगर हम जॉन मनी को माइंडसेट को समझें तो वो शुरू में शायद जेन्युइनली बिलीव करता था कि वो एक साइंटिफिक ब्रेक थ्रू कर रहा है। उसका गोल ये प्रूव करना था कि एनवायरनमेंट और अपब्रिंगिंग बायोलॉजी से ज़्यादा पावरफुल होते हैं। लेकिन प्रॉब्लम तब शुरू हुई जब उसने अपनी थ्योरी को एब्सोल्यूट ट्रूथ मान लिया और कॉन्ट्रैक्टरी एविडेंस को इग्नोर करना शुरू कर दिया। ये कन्फर्मेशन बायस का एक क्लियर एग्जाम्पल था, जहाँ इंसान सिर्फ वही देखता है जो उसकी बिलीफ को सपोर्ट करे। इस केस में मनी ने ग्राउंड रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं किया, अपनी रिपोर्ट्स में सक्सेस दिखाया और एक वल्नरेबल चाइल्ड के रियल स्ट्रगल को ओवरलुक कर दिया। इस सेंस में कहा जा सकता है कि जॉन मनी ने गलती की, सिर्फ साइंटिफिक लेवल पर नहीं बल्कि एथिकल लेवल पर भी, कि उसने एक इंसान की लाइफ को अपनी थ्योरी के टेस्ट के रूप में ट्रीट किया। अब ये केस साइंस और साइकोलॉजी के लिए एक बड़ा टर्निंग पॉइंट बना। इसने ये स्ट्रांगली दिखाया कि जेंडर सिर्फ अपब्रिंगिंग का रिजल्ट नहीं होता, बल्कि बायोलॉजी, स्पेशली पेरेंटल हार्मोन्स और ब्रेन डेवलपमेंट का भी स्ट्रॉन्ग रोल होता है। साथ ही साथ ये भी क्लियर हुआ कि किसी इंसान पर आइडेंटिटी फोर्स करना उसकी मेंटल हेल्थ के लिए कितना बेकार हो सकता है। ये केस एक पावरफुल बॉन्डिंग है कि थ्योरेटिकली आइडियाज को ब्लाइंडली अप्लाई करना, स्पेशली जब बात किसी की आइडेंटिटी और लाइफ की हो, तो ये बहुत डेंजरस हो सकता है।